पलटनिया चौक है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर बहुत बकरी का भीड़ लगा हुआ रहता है और खरीद बिक्री हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, देखिए पूरा दिखा रहे हैं आप लोगों को। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, पूरा भीड़ लगा हुआ है बकरी चाहने के लिए। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा दोस्तों। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। पलटू सिंह ब्लॉग के नाम से चैनल है। आप लोगों को हर तरह का मछली और बकरी देखने को मिलेगा। आपको बाज़ार में खास करके बनाते हैं हम वीडियो, आप लोग देखिए दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर जस्ट हाईवे के बगल में लगा पलटनिया चौक, देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों बहुत भीड़ धन्यवाद छोटू बताने के लिए। 19,000 रखे हुए हैं। ये भी खस्सी है, यही खस्सी है। दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे पलटू सिंह ब्लॉग चैनल में। आप सब बने रहे वीडियो में। आपको आज दिखाएंगे पलटनिया चौक का बकरी बाज़ार का व्यू। आप लोग बने रहे वीडियो में। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी वीडियो मैं डालूँगा आपके पास पहुँच जाए दोस्तों। चलिए हम बिना देरी किए हुए आपको दिखाते हैं मछली। तीनों कर लगाया है। इसका क्या रेट है भैया? लेगो के मस्त है। कितना वजन है? 8-9 केजी। सुबह का समय दोस्तों बहुत अधिक भीड़ रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, बकरी है ये। कितना देर हुआ? शादी करेगा बोलने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं पलटनिया चौक पे दोस्तों बहुत भीड़ लगा हुआ है। चढ़ाने वाला नहीं गाड़ी से लगाया ना, वाइड एंगल में करेंगे तो। पलटनिया चौक है दोस्तों, देख सकते हैं। यहाँ जस्ट हाईवे के साइड में लगने वाले हैं, देख सकते हैं दोस्तों। आप लोग आइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीद के ले जाइए। जितना भी व्यापारी लोग हैं आप लोग आइए, यहाँ से लेकर जाइए। बहुत सस्ते में बकरी मिल जाता है, खसी मिल जाता है यहाँ पर दोस्तों, देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, बच्चों देखिए, बुलेट बच्चा कौन चीज है? सुखा पापड़ है, बुलेट बच्चा कितना में लीजिएगा?
ढेर हो गया, 8 मिनट का था बनाने का, 12-13 मिनट का। दोस्तों ये पलटनिया जो इधर का व्यू है, यहाँ पे आपको कस्सी मतलब कि सब मिल जाता है। ये दोस्तों पलटनिया चौक है, बाजार आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज का बहुत वीडियो खास होने वाला है, आप लोग वीडियो में बने रहें दोस्तों। देख सकते हैं पलटनिया चौक है, आप लोगों को दिखाते हैं, आप लोग बने रहे। हाँ आ गए तो हो गया काम। वो हम लोग किधर से आए थे? दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा बकरी का, आप लोग ज़रूर कमेंट में बताइएगा और ढेर सारा दिखाएंगे। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।